हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। अभी रात हो गया है और रात को आपको पता है ना कि मेरा फेस जो बहुत ज़्यादा ड्राई है। इस वजह से ड्राई स्किन होने की वजह से मैंने अभी जो बॉडी लोशन और क्रीम मंगाया था, आप लोगों को पता होगा, हामिन का बॉडी लोशन और निविया का मैंने फेस क्रीम मंगाया था। तो वो सब तो मैंने अभी लगाना शुरू नहीं किया है वैसे। और मैंने एक ना नाइट क्रीम लिया है, ये बोरोलिन का। ये ना कितने का मिला है, 1 मिनट। तो गाइज़ ये 80 रुपीज़ का है और ये 40 ग्राम का है। ये 40 ग्राम इसमें क्रीम है और इसको ना लिप्स पे, उसके बाद में हैंड, फेट और फेस पे मतलब कि इसको लगा सकते हैं। तो ये बोरोलिन का है, ये मतलब ड्राई स्किन के लिए है। तो ये नाइट रिपेयरिंग क्रीम है, तो रात को लगा के सोंगी करो। तो जो मेरे स्किन का जो ड्राइनेस है वो अभी थोड़ा थोड़ा ख़त्म होना शुरू हुआ है। तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों को ये दिखा देती हूँ बोरोलिन, क्योंकि ये जो है ना मतलब ड्राई स्किन के लिए अच्छा है। तो अभी मैं इसको लगा लेती हूँ गाइस। तो बने रहिए व्लॉग में और जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस एक बात और आप लोगों को कहना था, इस वजह से मैंने और ये वीडियो बनाया है क्योंकि ना मतलब मैं सोच रही हूँ ना 60 डे का चैलेंज वीडियो करने के लिए, DIY होम रेमेडी फेस के लिए। वैसे तो DIY बहुत टाइप के होते हैं, हेयर का होता है, फेस के लिए होता है, उसके बाद में ड्रेस वगैरह का भी होता है, तो बहुत कुछ होता है। तो वही मैंने सोचा होम रेमेडी में 60 डे का चैलेंज वीडियो रोज़ अपलोड करूँगी 60 डे तक। आप लोगों को पता ही होगा ना चैलेंज वीडियो किस टाइप का होता है, बट मैं ये फर्स्ट टाइम कर रही हूँ। DIY होम रेमेडी होगा, ओके, फेस के लिए होगा वो भी। तो 60 डे कल से स्टार्ट करूँगी मैं, देखते हैं कि हो पाता है या नहीं है। मतलब खुद का ही चैलेंज अपने ऊपर ही कर रही हूँ, तो देखते हैं कि होगा कि नहीं हो पाएगा। तो उसके लिए आप लोगों का सपोर्ट का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नए नए DIY आप लोगों को देखने को मिलेगा और होम रेमेडी मतलब ऐसा होगा जो कि आप लोगों के पास मतलब घर पे इजीली वो सामान सब मिल जाए, है ना, प्रॉब्लम भी नहीं हो। और ऐसा जो कि हमारे फेस में मतलब कि फेस के लिए अगर बना रहे हैं ना, तो फेस पे कुछ प्रॉब्लम भी नहीं होना चाहिए और सूट करे, है ना। ऐसा चीज़ जो कि ऐसा नहीं कि कुछ भी लगा लिया फेस पे तो फेस पे सूट ना करे और ऊपर से जो अच्छा खासा फेस है उसका भी धजिया हो जाए, मतलब इस टाइप से नहीं, है ना। तो वही उन सबको ध्यान पे रखते हुए ही मैं बनाऊंगी वीडियो। तो कल से स्टार्ट होगा 60 डे चैलेंज वीडियो। तो अगर आप लोग देखना पसंद करोगे तो जल्दी से जाओ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और कल पता नहीं टाइमिंग तो मैं नहीं बता सकती कितने बजे से कितने बजे तक अपलोड होगा, मतलब हो जाएगा दिन में कितने बजे भी, बट रोज़ होगा, ठीक है, 60 डे तक। तो मैं ये लगा लेती हूँ गाइस। इसमें टाइप होता है वैसे, ये काफ़ी ऑयली है वैसे, इसमें ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऑयली है इसलिए। तो बहुत ज़्यादा ऑयली है, थोड़ा सा लगाने से ही काफ़ी है। वैसे तो मेरी पूरी स्किन ही बहुत ज़्यादा ड्राई है गाइस। इसमें बहुत ज़्यादा है, मैं अपने हैंड पे लगा, मेरा हाथ में मतलब ड्राई ख़त्म ही नहीं हो रहा है इसका, इतना ज़्यादा ड्राई है क्या बताऊँ। केयर भी नहीं कर पाती हूँ मैं टाइमली, मैं जितना सोचती हूँ उतना तो होता ही नहीं है मेरे से। तो देखते हैं, अब मैं जब चैलेंज वीडियो करूँगी ना तो खुद के लिए अच्छा है ना, खुद का ही केयर होगा उसमें और टाइमली वीडियो भी आएगा करो। इसलिए मैंने सोचा कि मैं 60 डे चैलेंज वीडियो ही कर लेती हूँ, वही अच्छा होगा। भाई इस पैर पे भी लगा लेती हूँ क्योंकि पेट भी ना बहुत ज़्यादा ड्राई है मेरा। वही लगा लेती नहीं, ये बोरोलिन है इसका, मतलब पूरे हैंड रूल है। और मेरा जो एड़ी ना इतना ज़्यादा फटता है वैसे क्या बताऊँ, इसलिए मैं इसको अच्छे से अपने पूरे इस पैर पे लगा लेती हूँ इस तरह से। बहुत ज़्यादा फटता है यार, देखो आप देख सकते हो फटता है मेरा। तो इस टाइम लगा लिया मैंने, काफ़ी है, बहुत ज़्यादा सा लगा लिया है, चिप सा लग रहा है। वैसे कोई बात नहीं, रात को सोऊंगी, सुबह उठ के फेस वॉश कर लूँगी।
तो गाइस कल से रेडी रहिएगा, मेरा चैलेंज वीडियो कल से स्टार्ट होने वाला है। तो टाइमिंग नहीं पता मुझे, कभी भी अपलोड हो जाएगा, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय बाय, कल मिलते हैं।